नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ स्वागत करता हूं आज के नए वीडियो में। दोस्तों, आज एक राइड का वीडियो है। ये पास में एक अति प्राचीन हनुमान मंदिर है, तो वहां जाने का आज प्लान चल रहा है। तो मौसम अभी साफ़ है, तो बिना देरी किए निकलते हैं। तो दोस्तों, अब मैंने स्टार्ट किया है क्योंकि इतनी देर मैंने तकरीबन 10-12 किलोमीटर जो है मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था, क्योंकि एक और सवारी थी साथ में। और फिर बातें बातों में मैंने कहा लिफ्ट दी है। एक्चुअली गांव के ही थे, एक रिलेटिव, उनको लाया था। तो इसमें अब आप नोटिस करना कि मेरी जो स्पीड है वो 40 से ऊपर नहीं जाएगी अभी। और उसका एक रीज़न ये है कि अभी मैंने इसके इंजन का पूरा काम करवाया है। पिस्टन नया है, सो थोड़ा सेट हो जाए 400-500 किलोमीटर, तब तक थोड़ी ओवर स्पीडिंग से बचाना है। सो यहाँ से अब राइट टर्न लेना है। ये एक्चुअली स्ट्रेट धार और इंदौर निकलता है, और यहाँ से कोई तकरीबन 40-45 किलोमीटर दूर गुजरात हाईवे भी लगता है। इसमें अभी फुल इंजन का मैंने काम करवाया है, और इसकी जो मेन जो चीज़ें जो मैंने चेंज करवाई वो इंडोरेंस का एक क्लच इसमें 4 प्लेट का मैंने डलवाया है, ताकि इसको थोड़ा सा पिकअप इंक्रीज़ हो सके। उसमें क्या था, थोड़ा सा पिकअप जो है वो पावर जो था वो कम हो रहा था, पावर कटता था उसमें। ऐसे ही लोकल टाइप की एक डली हुई थी 3 प्लेट की। इसमें मैग्नेट मैंने चेंज किया है। उसके साथ में जो नए मॉडल का जो ऑटो कट एक चार्जर आता है, या उसको कहे कि कंट्रोलर आता है, उसके साथ में वो लगाया है। वो लगाना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि इसमें जो ओवर चार्जिंग का एक कई मैकेनिक ऐसा करते हैं कि चार्जर लगा देते हैं, या फिर जो उससे रेक्टिफायर होता है उसी को लगा देते हैं, जिससे कि ज़्यादा चार्जिंग होने के कारण बैटरी फूल जाती है। नई बैटरी भी फुला देता है वो। तो इसमें ये कंट्रोलर मैंने अलग से लगाया है। हैंडल की बात बताना चाहूँगा दोस्तों, ये बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है हैंडल। जो इसमें मैंने अभी क्लासिक का डाला कल निकाल के इसमें, क्योंकि मेरे पास में जो था वो आरडी का डला हुआ था, वो क्रोम ख़राब हो गई थी, इसलिए मैंने इसमें जो है इसका डाला। ये बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा मैं अनकम्फर्टेबल फील कर रहा हूँ इसमें। घाटी में आप थोड़ा सा साउंड इसका चेक करना कि इसमें साउंड, इसमें साइलेंसर की जो बोटी है वो भी मैंने रिपेयर करके इसको क्रोमिंग वगैरह करवाई है। और स्ट्रोक भी प्रॉपर आ रहे हैं। ये यहाँ पे जो स्ट्रेट दिख रहा है, यहाँ पे पहले झिकझैक टाइप की घाटियाँ हुआ करती थी जब मैं छोटा था, और अब जो है इसको पूरा प्लेन कर दिया गया है। पास में गांव है रामपुरा। अब जो है थोड़ी सी चढ़ाई आएगी,
गेयर बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ती दोस्तों इसमें। पुरानी मशीन में ये खासियत है। अभी तो रूलिंग में चल जाएगी आराम से। यहाँ पे आसपास बहुत ज़्यादा अच्छी हरियाली है। और आज तो कोई ख़ास विशेष भीड़ है भी नहीं। वैसे जनरली यहाँ पे शनिवार और मंगलवार को काफ़ी भीड़ होती है। लोग मान मन्नत अपनी जो है देने के लिए आते हैं और यहाँ पे स्पेशली माल पे चढ़ाए जाते हैं। तो ये कुछ प्रतिसंपुतन विमल विभूति मंगल मंगल मोदक सूति। तो दोस्तों ये आज की राइड थी और एक जगह और जो जाना था वहाँ का कार्यक्रम पोस्टपोन करना पड़ेगा क्या। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आज की छोटी सी राइड आपको पसंद आई होगी। एक्चुअली ये जो आज हमारा जो एरिया है और ये जो स्थान है, यहाँ की एक विशेषता ये है कि यहाँ पे पास में ही 4-5 किलोमीटर की दूरी पे बाघ गुफाएँ हैं। बाघ जो कि अपनी प्रिंट के लिए फेमस है, उसका खुद का अपना एक पेटेंट है। ऊपर जो जहाँ पे मैंने आपको बताया इसके जो बगल वाली जो पहाड़ी है वहाँ पर जो है फॉसिल पार्क बनाया जा रहा है, ये भी एक स्थान है। इसके पास में भी एक जहाँ पे हम जाना चाहते थे वहाँ जा नहीं पाए। तो कुल मिला के हमारे एरिया का लोकल जो है ये एक पिकनिक स्पॉट है। तो ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ आप सभी से नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। थैंक यू वेरी मच।